हेलो फ्रेंड्स, देखिए ये महिंद्रा की बोलेरो है और इसके अंदर देखिए आ रही है डेफ एरर नो स्टार्ट 11 किलोमीटर। और अभी हम रनिंग पोजीशन में हैं, गाड़ी हमारी ड्राइव पोजीशन पे है, ठीक है। और ये अब मैं आपको समझाने के लिए वीडियो बना रहा हूँ कि इसके बाद क्या इंडिकेशन आएगा, क्योंकि ये किलोमीटर ख़त्म होने के बाद गाड़ी स्टार्ट नहीं होगी अगर हमने बंद कर दी तब। तो इसके बाद का इंडिकेशन आपको दिखाऊँगा जब ये मैं 11 किलोमीटर चला लूँगा, उसके बाद आपको वीडियो बनाऊँगा। मैं अभी इसको वीडियो को पॉज कर दे रहा हूँ, ठीक है। आपको इसका नेक्स्ट दिखाऊंगा क्या होता है इसके अंदर, क्या लिखा आएगा इसके अंदर। ये डेफ की लाइट आ रही है और ये डेफ एरर लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है। देखिए अभी ये हमने 11 पे शुरू करा था और मैंने वीडियो पॉज कर दी थी, अब मैंने दोबारा करी है तो अभी 3 किलोमीटर हो चुका है। अभी इस जब ये पूरा 3 किलोमीटर ख़त्म हो जाएंगे फिर इस पर अलग इंडिकेशन आएगा, वो हमें इंडिकेशन देना क्या आना है। ये हम लाइव डेमो के लिए हम वीडियो बना रहे हैं, ठीक है। गाड़ी हमारी अभी वर्किंग में है, ठीक है, मोशन में चल रही है, ठीक है। दो किलोमीटर हो गया ये। इसलिए किलोमीटर दिए जाते हैं क्या आप इन किलोमीटर को ख़त्म ना करें, ख़त्म होने से पहले आप विज़िट कर लें वर्कशॉप की, महिंद्रा के डीलर की। क्योंकि अगर आप ये किलोमीटर ख़त्म कर देंगे फिर स्टार्ट नहीं हुई गाड़ी। अगर अभी तो हमारी स्टार्ट है क्योंकि हम उसको बंद नहीं करेंगे, अगर हमने बंद करके स्टार्ट करेंगे तो स्टार्ट नहीं हो पाएगी। इसलिए अभी किलोमीटर ख़त्म होने और हम सर्विस सेंटर ही जा रहे हैं इस वक्त गाड़ी को अपनी सही कराने के लिए। मैं इसको इसलिए वीडियो बनाने का पर्पज़ ये है कि आप लोगों के पास अगर डेफ की लाइट आती है और जो किलोमीटर आते हैं किसी के में 800 साढ़े 800 किलोमीटर आते हैं, किसी के बाद देखिए आ गया, ये आ गया इसमें रीस्टार्ट डिनाइड डोजिंग माल फंक्शन, यानी कि रीस्टार्ट नहीं हो पाएगी। डिनाइड रीस्टार्ट नहीं हो पाएगी, रीस्टार्ट डिनाइड यानी कि तो अगर बंद कर दी हमने तो स्टार्ट नहीं होगी, ठीक है। देखिए आपके सामने ही ये लाइव डेमो है। अगर हम इसको बंद कर देंगे गाड़ी को तो स्टार्ट नहीं होगी, इसलिए हम गाड़ी को बंद नहीं करेंगे, ठीक है। ओके, अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब कर दिया करें। अगर आपको मेरी वीडियो मोटिवेटिव लगती हैं आपके लिए, मैं आपके लिए वैसे बनाता हूं इन्फॉर्मेशन के लिए कि अगर आपको कभी आपको कहीं कहीं परेशानी आ रही है किसी चेक लैम्प वगैरह से, तो आप किसको कैसे हैंडल करें, ठीक है। अगर आपके पास ये डेफ की लाइट आ रही है, किलोमीटर आ रहे हैं, तो कभी भी आप किलोमीटर ख़त्म ना होने दें। किलोमीटर ख़त्म होने से पहले आप विज़िट कर लें नियरेस्ट आपके पास जो भी डीलरशिप पड़े महिंद्रा की, कोई भी गाड़ी हो, और भी गाड़ियाँ हैं किस अलग अलग ऑथराइज डीलरों की, किसी की भी। तो अगर उसमें डेफ की लाइट आती है, किलोमीटर आते हैं, उस किलोमीटर को ख़त्म होने कभी ना दें, ठीक है। उससे पहले आप विज़िट कर लें, ठीक है। ओके, थैंक यू। अगर